जदि आपण 10th किंबा आईटीआई करिसेंती ता सह 50,000 टंकार सैलरी पाइबा चाहूछंती तेबे आपण एही वीडियोटी को शेष जाय देखंतु आपण जानि परिबे केमिति ही जॉब पई अप्लाई करिवे। ता पूर्वरु हमकु फॉलो करी निज संग मानक सह वीडियोटी शेयर करि नियंतु। वैकेंसी आसीछि आरआरबी तरफरु ग्रुप डी पोस्ट रे। टोटल वैकेंसी रहिछि 22,000। बोथ मेल एवं फीमेल अप्लाई करि परिबे। ऑल इंडिया रे आपणकर चॉइस वाइज पोस्टिंग होबो। एज लिमिट रहिछि 18 रु 33 वर्ष भितरे। ता सह एज रिलैक्सेशन मध्ये रहिछि। सिलेक्शन प्रोसेस रहिछि केवल गोटे एग्जाम। आपणको स्टार्टिंग सैलरी 50,000 रु अधिक मिलिबो। अप्लाई 20 जनवरी रु स्टार्ट होई जिवो एवं अप्लाई रो लास्ट डेट होछि 20 फेब्रुआरी। एहा गोटे शॉर्ट नोटिस। फुल नोटिस आसिले आमे आपणको गोटे डिटेल्स वीडियो प्रोवाइड करिवो जेउथि आपण जानि परिबे अप्लाई प्रोसेस एवं जॉब रो प्रिपरेशन। सेति पई हमको फॉलो करि नियंतु एवं हम व्हाट्सएप एवं टेलीग्राम चैनल जॉइन करि परिबे जहार लिंक हम स्टोरी हाइलाइट रहिछि।